हेलो गाइस, हाय गाइस, वेलकम टू सैंकी व्लॉग। आज यहाँ पे बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, मतलब काइंड ऑफ अ विंड स्टॉर्म बोल सकते हो इसको। जब हम घर से निकले थे तो ऐसा लग रहा था कि हमारा घर ही उड़ जाने वाला है, इतनी तेज़ हवा आ रही है। और आज हम आए हैं काइट बीच। तो ये क्लोज टू दुबई अलार्म। यहाँ का सबसे जो नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है वो है अल सफा मेट्रो स्टेशन। तो आप मतलब हम तो शारजाह से आए हैं, तो हम शारजाह से यूनियन आए, फिर यूनियन से हम मेट्रो में चल के गए, अल सफा मेट्रो स्टेशन पे उतरे और फिर वहाँ से कैब लेके हम काइट बीच तक पहुँचे हैं। तो बेसिकली इस बीच से और एक और यहाँ पे बीच है विच इज़ कॉल्ड द पब्लिक बीच। इन दोनों जगहों से आपको जो बुर्ज अल अरब है उसका बहुत ही मैग्निफिसेंट व्यू मिलता है, ऐसा हमने गूगल पे पढ़ा है। तो वी आर हियर टू फाइंड आउट कि और क्या क्या है इस बीच में। यहाँ पे धूप है, चमचमाती धूप है, बट आई एम शिवरिंग। यस, आई एम शिवरिंग कि मुझे अपनी जैकेट निकाल के, मतलब भरी दोपहर में मुझे अपना जैकेट पहनना पड़ रहा है। मैंने ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि दुबई जैसी जगह में इस तरीके की धूप में आई विल बी शिवरिंग। ओह गॉड, मैं उड़ जाऊंगी, मुझे ऐसा लग रहा है। I mean, just look at the wind, just look at the wind. सारे पंछियाँ नीचे आ गई हैं क्योंकि इतनी तेज हवा चल रही है, कोई उड़ ही नहीं पा रहा। They thought it's better down here. यहाँ चलते चलते हम एक बहुत ही सुंदर लोकेशन हमको दिखा, तो हम उसके अंदर आए। पता चला इस जगह का नाम है द मॉल। द नेम इज़ द मॉल। हम लोग तो काइट बीच से चलते चलते यहाँ पे अंदर आए, बट एक्चुअली दिस इज़ द मेन एंट्रेंस जहाँ से आप इसके अंदर जा सकते हो। उसका नाम है उम सुक़eim 2 मरीना। सच पिटी, सब कुछ बंद है बिकॉज ऑफ द विंड स्टॉर्म। मतलब यहाँ बैठ के लंच या डिनर करने का मज़ा ही आ जाता। हम किसी और दिन आते तो शायद और भी हम सुंदर लाइटिंग वगैरह जो रेस्टोरेंट्स रात को करते होंगे वो सब देख पाते, बट स्टिल मतलब इवन इन द क्लोज कंडीशंस दे आर लुकिंग सो नाइस। आई मीन आई एम इन लव विद दिस व्यू। यहाँ पे गाइस बहुत सारी वाटर एक्टिविटीज़ भी होती है, जैसे कि फ़िशिंग, जेट स्कीइंग, पैरासेलिंग
आप यॉट्स वगैरह भी रेंट पे लेके जा सकते हो। ये कुछ कॉन्टैक्ट्स हैं जो आपको ये सारी ट्रिप्स करवाने में हेल्प करेंगी एंड सबके अपने अलग अलग रेट्स हैं। कैसे लग रहा है तुम्हें ये जगह? मेरा पास ठंड लग रही है बट एंजॉयमेंट 100% कर रहे हैं। कोई है ही नहीं पता कैसे करें, क्या चार्जेस वगैरह है। चलो ये घूमते रहेंगे, चार्जेस हम बाद में देखेंगे, थोड़ी देर बाद जस्ट एक्सप्लोर करते हैं। अभी बहुत ठंड लग रही है, हम दोनों उड़ जाएंगे। सो वील सी यू इन आवर नेक्स्ट व्लॉग। बाय।